पूरी तरह अगर आप नजरअंदाज करेंगे तो नुकसान आपका ये है। अब ये नतुल से कितने साल पहले इतनी दूर नमस्कार एंड वेलकम टू सेरेंडिपिटी आर्ट्स वर्चुअल 2020 प्रेजेंटेड बाय मैग्मा एचडीआई ट्रस्ट ट्रुथ मस्ट बी टोल्ड एंड को प्रेजेंटेड बाय ग्लोबल एश्योर। आई एम अपूर्वा योर होस्ट फॉर द इवनिंग। थैंक यू ऑल फॉर जॉइनिंग अस। होप यू ऑल आर कीपिंग सेफ एंड स्ट्रॉन्ग एंड अडेयरिंग टू द गाइडलाइंस इशूड बाय योर लोकल एडमिनिस्ट्रेशन। सेरेंडिपिटी आर्ट्स फेस्टिवल हैज़ बीन नॉट जस्ट ऑन आर बट मेनी ऑफ योर कैलेंडर्स एवरी डिसम्बर फॉर द लास्ट 4 years. This year, we reinvented ourselves to extend into the virtual world with a range of workshops, talks, curated projects, and performances taking place over the next 2 weeks. Watch out for our curated project sites that go live on the 14th of December. Please note, register yourself if you haven't done. For more information on registration and about the projects and the calendar, you can visit the link shared in the chat box. We're happy to have Ambika Devi ji with us, who will be conducting a workshop on Madhubani painting. Before we begin, there are a few housekeeping points I would request you all to please keep in mind during the next 1 hour or so. Please make sure that you have good network connectivity during the complete session. Please keep your video on and mic off. Stay on mute when not speaking. Enjoy the workshop and support the arts. You must have received an email from Serendipity with some templates. Hope you have printed them. We hope that by the end of the workshop, you have not just acquired a new skill, but an insight into the art form, as well as the life of an artisan, for whom each day is devoted to the practice and development of their craft. Today, as part of the Introduction to Indian Folk Art and Craft workshop series, we have for you a workshop on Madhubani painting by a noted Madhubani artist, Ambika Devi ji. Carrying on an artistic tradition passed down from mother to daughter, Ambika Devi ji learned the craft of Madhubani painting from her mother at the age of 12. In 2009, Ambika Devi ji received the National Award from the Government of India and has since participated in several exhibitions, workshops, and training programs in various schools, IITs, colleges, India, and around the world. Ambika ji paints figures from mythological stories and other traditional themes. For her, painting is my bread and butter, but more than that, it is my passion. Ambika Devi ji will be assisted by her son, Rahul, during the workshop. He is currently working with the IIT company in Ghaziabad, but learning this tradition art form from his mother, who is also his guru. So, देर नहीं करते हैं और चलते हैं दिल्ली अंबिका देवी जी के घर और उनसे सीखते हैं सुंदर कला को जो कि है मधुबनी पेंटिंग। नमस्कार अंबिका जी। नमस्कार। आपका स्वागत है आज की वर्कशॉप में। ये अंबिका जी के लिए पहली लाइव वर्कशॉप है, तो अंबिका जी अब ये मंच आपका हुआ और ये ऑडियंस भी आपकी। मेरा नाम अंबिका देवी है। मैं बिहार मधुबनी डिस्ट्रिक्ट की रहने वाली हूँ और मैं ये कला मैं अपनी मम्मी से सीखी हूँ। मम्मी का नाम है लीला देवी। मम्मी का भी नेशनल अवार्ड मिला हुआ है और मुझे इसी काम के लिए नेशनल अवार्ड भी मिला हुआ है 2009 में। और आप चले अब ये मधुबनी पेंटिंग जो है मधुबनी डिस्ट्रिक्ट के अंदर कई सारे गांव हैं, उसको मिथिला से जाना जाता है। वो जगह का नाम है मिथिला, जहाँ पर आप लोग जानते होंगे जनकपुर, हमारे नेपाल बॉर्डर, जनकपुर
नाम सीता के शादी के टाइम से ये शुरू है। लोग ऐसे बोलते हैं क्योंकि ये पेंटिंग के बारे में किसी को नहीं पता है जो कब से शुरुआत है। तो हम लोग अपने मम्मी से पूछते हैं तो मम्मी बोलती है जो राम सीता के टाइम से ये पेंटिंग आ रहे हैं। तो हम लोग का जो बच्चे को जो शादी होता है, जब हम अपनी लड़की को शादी करेंगे तो हम एक घर एक रूम फेमस रहता है, उस घर का बोला जाता है कोहबर घर। उस घर में एक दीवारों पर पूरब तरफ की दीवार जो होता है उसमें हम अपना पेंटिंग बनाते हैं, कोहबर का पेंटिंग। वो पेंटिंग ये है, ये मैं दिखाती हूँ आपको, ये पेंटिंग है, ये कोहबर का पेंटिंग का खास है। ये सांप जो सर्कल है, गोल सर्कल, ये मेन होता है, ये मेन है। ये पेंटिंग में बहुत कुछ है, ये हाथी, हाथी इसमें सब मीनिंग है, इसका मीनिंग है। हम जो ये पेंटिंग बनाते हैं तो अपना कामना करके, जो बच्चे के शादी में एक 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 चीज का मीनिंग है। इसमें हाथी जो हम बनाते हैं, हाथी का मतलब यह है जो बच्चे का अपना मतलब शक्ति मिलना चाहिए, बलवान होना चाहिए। इस ये कल्पना करके मैं हाथी इसमें बनाते हैं हम लोग। उसके बाद हम बैम्बो का पेंटिंग बनाते हैं, ये जैसे बैम्बो का जनरेशन बढ़ता है ना, वैसे कल्पना करते हैं हम, वैसे हमारे बच्चे का भी जनरेशन बढ़े। इसका ये जो सर्कल है बीच का, इसका बोलते हैं पुरैन का पाप। इसका जैसे जैसे बड़ा होता है ना, वैसे वैसे हमारे बच्चे का लाइफ बड़ा होना चाहिए, ये कल्पना करके हम पेंटिंग बनाते हैं। इसमें ये मछली देख रहे हैं, ये मछली प्यार, जैसे प्यार बढ़ते हैं बच्चे को, दोनों मछली का एक जगह करके ये मछली का पेंटिंग बनाते हैं। ये चांद सूरज का पेंटिंग बनाते हैं, जैसे गवाह के रूप में भगवान को मानते हैं हम, जो भगवान मेरे बच्चे का साक्षी मान करके ये भी पेंटिंग बनाते हैं। इसी तरीके से हम अपना, इसमें बहुत चीज होता है, कछुआ का है, इसका शुभ होता है। उसके बाद ये बेल का गाछ है, केला का है, ये चिड़िया, इसको हम बोलते हैं विधि विधाता। ये दोनों देखते हैं, एक एक जोड़ लगा करके बैठते हैं। इससे हम ये कल्पना करते हैं जो हमारे बच्चे को प्यार बढ़े। ये हम मोर का पेंटिंग, मोर मछली, इस मधुबनी पेंटिंग में बहुत शुभ होता है। इसी में से एक, इतना तो हम नहीं कर पाएंगे, इसी में से एक छोटा सा कुछ ले करके अभी हम आपको सिखा रहे हैं, आपको दिखा रहे हैं करके, तो उसी को आप लोग बनाइएगा थोड़ा। और इसमें ये है दूल्हा दुल्हन का, ये भी हम दर्शाते हैं, ये भी हम कुछ आपको बना बना करके फिगर दिखाएंगे आपको। ये इस मधुबनी पेंटिंग में चार तरह की पेंटिंग होती है। एक तो हम अपना राम सीता, रामायण, महाभारत, इसके ऊपर बनाते हैं। दूसरा हम अपना नेचर पर भी बनाते हैं, गांव का सीन जैसे हो गया, नदी का, गांव में जैसे हम लोग जैसे धान कूटते थे, चक्की चलाते, खाना बनाते हैं, कुआं से पानी निकालते हैं, इस सफर में एक पेंटिंग बनता है। एक हम बनाते हैं कलरफुल, जो पेंटिंग ये है, कलरफुल बनाते हैं। कलर में अलग अलग कलर है, सब सारा कलर नेचुरल है, सारा हम अपने हाथों से बनाए हैं। ये भी है, एक पेंटिंग होता है लाइन, जो हम ब्लैक एंड व्हाइट बनाते हैं दो कलर से। एक ये भी हम बनाते हैं दो कलर से, ब्लैक एंड व्हाइट है। इस तरीके से हम अपना पेंटिंग बनाए हैं। वो हम, मेरी मम्मी जो है, मेरी मम्मी का गुरु गंगा देवी, जो मेरी बड़ी आंटी थी, वो अपना इस कोहबर का, दिल्ली में क्राफ्ट म्यूजियम में एक रूम है, उसमें कोहबर का पेंटिंग है। उसमें मेरी मम्मी कई कलाकार उसके साथ असिस्टेंट के रूप में वहां पर मैं पेंटिंग बनाए हैं। और हमारा एक खास और भी होता है, जो चावल, कच्चा चावल को पानी में भिंगा करके, पीस करके सिलवट्टे में, और उसको जमीन में जब तक हम लोग उसको बोलते हैं अरिपण, वो जब तक हम नहीं बनाएंगे तब तक ना हम कथा कर सकते हैं, ना हम पूजा कर सकते हैं, ना हम मुंडन कर सकते हैं, हम कुछ नहीं करते हैं। ऐसा इतना खास और इतना शुभ ये पेंटिंग होता है, मधुबनी पेंटिंग। ये कभी किसी को पता नहीं है जो कब से ये शुरुआत है। तो हम लोग जो पूछते हैं नानी दादी मम्मी से,
तो बोलते हैं राम सीता की शादी के टाइम से है, हम लोग तभी से जानते हैं राम सीता शादी के टाइम से है पेंटिंग। लड़की का शादी करते हैं तो अपना घर सजाते हैं, पहले तो पहले का जमाना में कुछ नहीं था, ना लाइट ना बत्ती कुछ नहीं, तो हमारे गांव में जब शादी करते बच्चे को ना महिला से मिल करके सारे दीवार दीवार में पेंटिंग बना करके इतना अच्छा सजा देते थे, अभी भी सजाते हैं पर उतना नहीं हो पाता है, अभी भी करते हैं कुछ ना कुछ, अभी भी हम अपने बच्चे को शादी दिल्ली में करेंगे, अपनी लड़की को शादी दिल्ली में करेंगे तो हम चार कोने में चार छोटा छोटा पेंटिंग, वो उसको बोलते हैं नैना जोड़ी, उसको चार छोटा छोटा लगाएंगे और एक दीवारों में हम ये पेंटिंग लगाएंगे, कम से कम हम इतना तो जरूर करेंगे, होटल में शादी करें या कहीं भी शहर में करें तो इतना हम जरूर करते हैं। लड़की की शादी में, लड़का के शादी में जो विष्णु भगवान का पेंटिंग, विष्णु भगवान का दस रूप जो होता है दशा अवतार का पेंटिंग, वो दस रूप का पांच पेपर लेते हैं हम छोटा छोटा काट करके, और उस पांच पेपर में हम दस विष्णु भगवान का पांच रूप बना करके और सिंदूर डालते हैं उसमें, जो मांग भरते हैं ना उसका सिंदूर डाल करके उसको अच्छी तरह से मोड़ करके लाल पीले धागे से बांध करके हम वो बच्चे के साथ भेजते हैं। तो जब तक ये पेंटिंग नहीं होता है तब तक हमारे कुछ कोई काम नहीं होता है हम लोग में, तो ये जिंदगी से जब बच्चे का जिंदगी का शुरुआत होता है तब से ये पेंटिंग है। ये पेंटिंग बहुत पुराना है, बहुत विरासत से आ रहे हैं। अब चलिए हम अपना, अब 20 सेकंड का टाइम दीजिए। ये पेपर है, ये पेपर हैंडमेड सीट है, एक हैंडमेड सीट है, ये हम बाजार से खरीदते हैं क्योंकि अब जो पहले का जमाना था ना वो दीवारों पे पेंटिंग बनता था, अब जो हो गया ना अब बहुत कुछ पर बनता है, लकड़ी पर भी बनता है, उसके बाद हम दुपट्टे पर भी बनाते हैं। ये हमारा दुपट्टा है, ये हम दुपट्टे पर भी बनाते हैं, ये हमारा बेडशीट है, ये बेडशीट पे बनाते हैं पेंटिंग। अभी जो हम पहने हैं साड़ी वो मधुबनी पेंटिंग का साड़ी है, ये मैं खुद बनाई हूँ पहनने के लिए फटाफट, ठीक है। ये इसके बाद हम अब पेपर पर बनाते हैं, तो पेपर पे पहले ना मेरी मम्मी लोग ना व्हाइट पेपर पे बहुत बनाती थी, तो हम लोग सोचते ना थोड़ा अपना बेस चेंज करे, कलर चेंज करे इसको, तो अब कलर से करेंगे तो वो तो ठीक नहीं होगा क्योंकि हम हर कलर डालते हैं पेंटिंग में, तो गोबर से कर सकते हैं, तो गोबर को पानी में पतला करके, पानी में पतला कर देते हैं, उसको सात बार छानते हैं, सात बार क्यों छानते हैं ये मुझे नहीं पता पर सात बार छानते हैं और गोबर काला काला हो जाता है, उसको ब्राइट करने के लिए हम मुल्तानी मिट्टी डालते हैं, और गोबर को अगर ज्यादा दिन पेंटिंग करके रखते हैं ना तो उसमें कीड़ा लग जाता है, तो उसके कीड़े के लिए तो हम कोई उसमें दवा नहीं केमिकल नहीं डाल सकते हैं, तो नीम के पत्ती को पीस करके उसको भी पानी में पतला करके कपड़े में छान करके उसको भी डाल देते हैं उसमें, और शुद्धि के लिए गंगाजल, शुद्धि के लिए गंगाजल इसलिए डालते हैं, गोबर तो गोबर है, भगवान का बनाते हैं, भगवान भी बनाते हैं, गणेश लक्ष्मी राधा कृष्ण सब कुछ बनाते हैं, और उसको हम पूजा भी करते हैं अपने घर में, तो पूजा करने के लिए तो शुद्धि के लिए थोड़ा सा गंगाजल डालते हैं, गंगाजल डाल करके ऐसे पेपर मेरा रहता है हैंडमेड सीट लेते हैं, उसको हम गोबर से उसको बेस चेंज करके उसके बाद उसको सुखा देते हैं धूप में, धूप में सुखाते हैं ना तो पेपर ऐसा हो जाता है, गोबर को हम अब 20 सेकंड का टाइम दीजिए, राहुल कैमरा इधर कर मेरे साइड, अब मैं आपको गोबर करके मैं दिखाऊंगी, ठीक है। ये हैंडमेड सीट है, इसको आप उल्टा करके ऐसे करके मोड़ सकते हैं, ऐसे इसमें कुछ नहीं होगा, ये है गोबर, ये गोबर का बेस हम तैयार किए हैं, अब इसमें ऐसे
ऐसे लाइन लाइन हो जाता है। पहले इसको हम गोबर को, अब इसको हम पूरा समेटेंगे गोबर को ऐसे कर। ये मेरा बेस तैयार हो गया, अब इसको हम धूप में सुखाएंगे। अब आप 20 सेकंड का टाइम दीजिए राहुल, कैमरा क्लोज कर। अब हम स्टार्ट करेंगे पेंटिंग। ये गोबर हम कर लिए, अब ये गोबर सूख के ऐसा हो जाता है ऐसे। अब ये नीब, अब हम पेंटिंग स्टार्ट करते हैं। व्हाइट वाला हाँ कर सकते हैं, आप लोग करिए व्हाइट वाला पेपर, हैंडमेड पेपर। हैंडमेड पेपर आपके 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 पास कौन सा पेपर है? हेलो हेलो, मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि जो क्वेश्चंस हैं आप वो चैट बॉक्स में लिखते रहिए, उसके जवाब आपको मिलते रहेंगे। अंबिका जी आप अपनी पेंटिंग शुरू करिए। ठीक है, ये मैं बॉर्डर बनाती हूँ पहले, थोड़ा हम बनाएंगे मछली पे पेंटिंग, मछली के थोड़ा सा एक लेकर के मछली पर हम बनाएंगे। पहले मैं आपको दिखाती हूँ ऐसे बॉर्डर, पहले बॉर्डर इसमें ऐसे बॉर्डर बनाइए। मैं जो बनाती हूँ इससे, ये है निब। निब आप हमारे गांव में मधुबनी में तो ये निब मिलता है, 50 रुपए का एक निब। पहले जो मेरी मम्मी लोग बनाती थी, दादी लोग बनाती थी, वो बेम्बो स्टिक से बनाती थी। ऐसे बेम्बो स्टिक लेकर के उसको सिलबट्टे में कलर भरने के लिए, उसको जैसे ब्रश बनाते हैं ना वैसे बनाती थी वो लोग, ब्रश जैसे बना करके उसके बाद वो पेंटिंग करती थी। अब हम लोग ना निब से करते हैं पेंटिंग। ये नॉर्मल निब मिलता है बाजार में, तो ये नॉर्मल निब लाते हैं। ये कोई सा, ये पेंसिल देखिए, इधर से पेंसिल है बच्चे के लिए, इधर से हम निब लेकर के और इसमें टेप से बांध दिए हैं इसको। तो आप निब लेकर के ऐसे निब से आप बना सकते हैं। इस बॉर्डर के अंदर हम ऐसे भी लाइन भर सकते हैं। ये मधुबनी पेंटिंग का ये खासियत है लाइन लाइन, दोनों लाइन दो जब हम दो बनाते हैं लाइन डालने के लिए ना, तो दोनों का जगह एक जैसा होना चाहिए। उस बीच में ना हम ये लाइन डालती हूं मैं, ये बॉर्डर के लिए आप लाइन भी डाल सकते हैं
इस तरफ हम चारों तरफ एक एक करके मैं दिखाती हूँ, ऐसे लाइन भी डाल सकते हैं आप। ये थोड़ा चौड़ा है, इसमें मैं दिखाती हूँ, ऐसे ऐसे लाइन भी आप डाल सकते हैं इसमें। एक आप ऐसे भी डिजाइन चेंज कर सकते हैं, बॉर्डर में आप अपना मन से कोई सा लाइन बना सकते हैं, डिजाइन बना सकते हैं। अंबिका जी, आपके लिए सवाल आ रहे हैं। ये जो आप रंग यूज कर रही हैं, ये हाँ हाँ रंग हाँ आपने बताते बताते। नेचुरल हाँ, नेचुरल कलर, जहाँ हमारे गांव में अभी भी लाइट नहीं है, ठीक है, जहाँ लाइट नहीं है तो वहां पर हम लोग ना मिट्टी तेल का दिया जलाते हैं रात भर, उसको बोलते हैं डिबिया। उसमें ना ऊपर में एक मट्टी का कुछ छोटा सा, इतना बड़ा मट्टी का एक, जैसे आप लोग का घर में काजल बनता होगा वैसे रख देते हैं घर घर। हमारे पांच घर है तो पांच घर में हम रात भर रख देंगे उसको। अब वो जो ऊपर रखते हैं ना, तो उसके बाद उसमें से सुबह ना थोड़ा थोड़ा राख निकल जाता है, थोड़ा थोड़ा राख निकाल करके उसको इकट्ठा करते हैं हम, कई दिन में इकट्ठा होता है राख। और उसको ना पेड़ का गोंद मैं थोड़ा सा मैं आपको दिखा रही हूँ, ये गोंद है, ये पेड़ का गोंद है, ये गोंद है, ये पेड़, वो पेड़ जो होता है ना, उसको हम रात में शाम के टाइम में ऐसे थोड़ा सा छील देते हैं तो पानी पानी ऐसे निकलता है उसमें से। सुबह लेकर के उसको, वो जो काला रहता है ना, जो काला राख जो रहता है ना, उसको राख को, इस गोंद को जो पानी पानी लगा रहता है उस गोंद को, और गुड़, गुड़ जो खाने वाला होता है वो गुड़ का, उसमें थोड़ा सा जरा सा गोबर, वो चार चीज में उसको, जैसे आटा गूंदते हैं वैसे आटा जैसे हम गूंद देते हैं उसको, और उस आटा जैसे गूंदते गूंदते वैसे हो जाता है उसको। फिर पानी में हम 1 लीटर पानी में पतला करके, बिल्कुल पतला करके, और मिट्टी के बर्तन में और आग पे रख देते हैं, और उसमें एक लकड़ी या चमचा वो कुछ भी रख देते हैं। धीरे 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 घंटों में ना वो पकता है, पकते पकते जलते जलते वो 100 ग्राम हो जाता है। 1 लीटर पानी 100 ग्राम हो गया उस कलर, उसके बाद जब 100 ग्राम जलते जलते हो जाएगा ना, बीच बीच में उसको चलाना पड़ता है, चलाते चलाते फिर वो बन जाता है कलर। उसको कपड़े में छान करके हम इतना बोतल में रख लेते हैं उसको। वो ये तो ब्लैक कलर का है। उसके बाद हम जो बनाते हैं ना, ये चारों तरफ का हम बॉर्डर दिखा रहे हैं आपको, उसके बाद ये ब्लैक कलर हो गया। ब्लैक कलर का थोड़ा ज्यादा प्रोसेस करना पड़ता है हमको, जो ब्लैक कलर हम ऐसे नहीं बना सकते हैं। उसके बाद और कलर जो हम पीला कलर बनाते हैं, तो ब्लैक कलर, बिल्कुल ब्लैक कलर कहीं से आप 1 साल रख लीजिए, 2 साल रख लीजिए, इसमें कुछ नहीं होता है ब्लैक कलर में। और बाकी कलर जो हम बनाते हैं ना, उस कलर में सब में कच्चा, मतलब कच्चा चावल को पीस करके थोड़ा ब्राइट करने के लिए डालते हैं, तो उसमें बदबू देने लग जाता है। तो ब्लैक कलर हम बना करके अपना बोतल में रख देते हैं। कई सारे पेंटिंग पहले हम स्केच करते हैं, ठीक है, पहले हम स्केच करते हैं। ये हम बॉर्डर का चार तरीका दिखा दिए हैं आपको, ऐसे भी बॉर्डर बना सकते हैं, ऐसे भी बॉर्डर बना सकते हैं, ऐसे भी बॉर्डर बन सकता है, ऐसे भी बन सकता है। ये चार तरीका हो गया बॉर्डर का। अब हम एक फेस बना करके दिखा देते हैं, जो कोहबर में दुल्हन दुल्हा दुल्हन है, ठीक है, वो एक बार बना करके आपको दिखा देते हैं। उसके बाद हम चलेंगे मछली वाला पेंटिंग, जो उसमें खास है, एक पेंटिंग को लेकर के हम काम करेंगे। वो फेस ऐसे बनता है, थोड़ा थोड़ा बना बना करके मैं दिखा रही हूँ आपको।
बाकी कलर जो मैं बनाती हूँ ना, वो कलर आप हल्दी से, पीला कलर मैं बनाती हूँ हल्दी से, कच्चा हल्दी से। उसको कच्चा हल्दी को खेत से ला करके उसको सिलबट्टे पर, थोड़ा सा सिलबट्टे पर कूच के, उसमें थोड़ा सा पानी, जितना हमको कलर निकालना है ना उतना उसमें हम पानी डाल देते हैं। पानी डाल के रख देते हैं रात में, शाम के टाइम में। और शाम के टाइम में ना हम गोंद का पेड़ का भी छील देते हैं थोड़ा सा, जब ताकि उसमें पानी पानी थोड़ा सा हो जाए, वो रख देते हैं। उसके बाद सुबह उसको सिलबट्टे में पीस करके और निकाल लेते हैं, उसमें कलर कपड़े में निचोड़ लेते हैं, और वो पेड़ का गोंद जो रहता है ना उसको मिला देते हैं उसमें। उसको मिलाने के बाद ना उसमें फिर चाहिए थोड़ा सा काला काला हो जाता है, तो उसको ब्राइट करने के लिए, उसको हम यूज करते हैं कच्चा चावल। कच्चा चावल जो यूज करते हैं उसमें, तो ज्यादा दिन हम नहीं रख सकते हैं उसको, उसको उसमें बदबू आ जाती है। कच्चा चावल रखेंगे ना हम तो उसमें बदबू आ जाते हैं। तो बहुत सारा पेपर बना करके उसके बाद हम उसमें चावल मिक्स कर देते हैं। कलर इतना ही कलर बनाते हैं जो हमारा उसमें यूज हो जाए, ऐसे करते हैं। उसके बाद हम ब्राउन कलर बनाते हैं। ब्राउन के बारे में बता देती हूँ। ब्राउन कलर मेहंदी के पत्ते और चाय की पत्ती, उबाल करके और मेहंदी के पत्ते, वो दोनों चीज हम उसमें यूज करते हैं ब्राउन कलर में। वो ब्राउन कलर जो बनाते हैं ना उसको हम उबालते नहीं है, उसको हम ना ऐसे मेहंदी के पत्ते को पीस करके पानी में पतला करके, उसके बाद उसमें चाय की पत्ती थोड़ा सा उबाल करके फिर वो बनाते हैं। उसके बाद हम रेड कलर बनाते हैं। रेड कलर हम लाल फूलों से, देखिए इसमें हम डबल लाइन इसलिए डालते हैं, जो हम इसमें कलर करेंगे ना तो एक कलर से दूसरे कलर मिक्स नहीं होगा। रेड कलर बनाते हैं हम लाल फूलों से। लाल कितना भी फूल, अब तो पहले तो खेती होता था बहुत, हम लोग खेत से लाते थे फूल, तो लाल फूल तो अब तो उतना नहीं होता है, नहीं कोई देते हैं। तो मंदिर में जाते हैं ना तो मंदिर में जो चढ़ा लेते हैं भगवान को, चढ़ा करके ना फूल को फेंक देते हैं बाहर, वो फूल हम लोग उठा करके ले आते हैं और उससे कलर बनाते हैं। तो लाल फूल में ना गाजर का रस डालते हैं, गाजर का भी रस डालते हैं हम, और एक गेरू होता है मिट्टी की तरह, वो गेरू भी डालते हैं उसमें लाल कलर में, और पेड़ का गोंद सब में डालते हैं हम, और डालते हैं हम गोंद, डालते हैं पक्का करने के लिए, गोंद डालते हैं। गोंद डाल करके लाल कलर हम तैयार कर लेते हैं, और उसके बाद हम इसी तरीके से जैसे ब्लू कलर हम बनाते हैं, तो ब्लू कलर ना हमारे गांव में जंगल है, जैसे जामुन होता है फल, आप लोग खाए हैं नहीं वो तो देखे हैं नहीं पता है, पर जामुन होता है फल, उसी की तरीके जामुन जैसे ना एक फल होता है इतना इतना छोटा छोटा, वो हम जंगल से लाते हैं। और ऐसे करिएगा ना तो हाथ में लग जाता है, काला काला सा लग जाता है एकदम से, ब्लू कलर जैसे नेवी ब्लू होता है ना इस तरीके से वो लग जाता है। तो उसमें ना हम चावल से क्या करते हैं, तो चावल डाल करके उसको हम ब्राइट करते हैं, ठीक है। ऐसे हम फेस आपको दिखा दिए हैं, एक ऐसे ब्लू कलर बनाते हैं, उसी से उसको फल को ले आते हैं जंगल से, उसको पानी में, पानी को ऐसे करके, और उसके बाद हम उसमें रख देते हैं, सुबह कपड़े में निचोड़ देते हैं, ऐसे करते हैं।
तो कपड़े में निचोड़ करके तो ब्लू कलर हो जाता है, उसको ब्राइट करने के लिए, हमको चाहिए वो चावल के पानी, ऐसे ब्लू कलर करते हैं, फिर येलो कलर हो गया, ब्लू कलर हो गया, ब्राउन हो गया। ग्रीन कलर के लिए हम पत्ता, जो पत्ता सॉफ्ट होता है, सॉफ्ट पत्ते लेकर के जो हाथ में लग जाना चाहिए, हाथ में वो पत्ता होता है सीम का फली, जो जिस फली बोलते हैं आप लोग, फली उसका पत्ता लेकर के ऐसे करिएगा ना तो हाथ में लगता है, बहुत सॉफ्ट, बहुत ग्रीन कलर, बहुत सुंदर सा निकल जाता है, पर निकलता है सब काला काला, बिल्कुल काला। सब में हमको चावल को पीस करके उसको ब्राइट करने के लिए डालना पड़ता है। इस तरीके से हम कलर बनाते हैं अपना, एक कलर में दूसरे कलर, जैसे पिंक कलर बनाना है तो चावल को पीस लिए, उसमें थोड़ा सा हम डाल दिए लाल कलर, तो वो हमारा बन जाता है पिंक कलर। इसी तरीके से ना हम अपना कलर तैयार कर लेते हैं। कलर तैयार करने पहले ब्लैक से बना करके, उसके बाद एक ही बार हम कलर डालते हैं। ये हम छोटा सा एक बना दिए हैं एक हिस्से से। अब सब साथ मिल करके बनाते हैं हम ऐसे मछली वाला पेंटिंग, इसको हमको फिनिश करना है पूरा, ठीक है। ऐसे हम मछली का पहले एक शेप बना करके दिखाते हैं। ये देखिए, ये मेरा पेपर है, इसमें हम मछली का शेप, इसमें मछली का एक शेप बनाते हैं। पहले मछली का शेप बना लेते हैं, उसके बाद चलेंगे उस पे। पहले इसमें बॉर्डर हम नहीं बनाए हैं, क्योंकि बॉर्डर बना करके हम आप लोगों को दिखा दिए हैं इस तरीका से बॉर्डर बनता है। इसको बीच से लीजिए, एकदम गोल सा सर्कल हो गया ना, इसको आप बीच से, एकदम बीच से हम करेंगे। अब इसी से लेंगे हम इसको, इसी से हम इसको लेंगे। थोड़ा सा हम इसमें दिखाते हैं आपको जो बेस से कैसे बनते हैं, शुरू से कैसे बनते हैं, उसके बाद हम फिर चलेंगे उसी पे जिस पे हम थोड़ा सा काम कर लिए हैं। ये हो गया, ये हो गया ऐसे। इसमें डबल लाइन करना है, डबल लाइन अब यहां से करेंगे ऊपर से, इसको ऊपर से डबल लाइन करना है। डबल लाइन हम इसलिए करते हैं इसमें, क्योंकि इसमें बहुत डिजाइन डालते हैं, अगर हम बहुत डिजाइन डालेंगे डबल लाइन नहीं करेंगे तो एक एक सिंगल लाइन में ना फिर डिजाइन का कलर जो हम कर लेंगे ना तो डिजाइन का पता नहीं चलेगा जो हम कहाँ डिजाइन डाले हैं, कौन सा डिजाइन है, कहाँ पर मुंह है, कहाँ पर में पंख है इसका, ये नहीं पता चलेगा, इसलिए हम ये डालते हैं, डिजाइन डालते हैं। और डबल लाइन जो करते हैं ना तो डबल लाइन का बीच हम पूरा है उसको लाइन से भरते हैं। ये डबल लाइन ऐसे करिए, इसी मछली का बहुत तरह का कहानी होता है, मछली का हम अलग अलग भी बना सकते हैं। मछली का गोल सर्कल, जैसे हम लोग गोल से बैठते हैं, एक मछली का भी बहुत बड़ा परिवार है, जैसे हम अपने बच्चे के साथ बैठते हैं
दो मेरे पास बच्चे हैं तो हम दोनों बच्चे को साथ लेकर के बैठते हैं। तो ऐसे जो बड़े बड़े दो मछली बना दीजिए और उसमें छोटे छोटे दो बना दीजिए, तो एक फैमिली हो गया मछली का फैमिली। तो एक ये भी बन सकते हैं, इसमें बहुत सारा मछली ला करके हम इकट्ठा करके रख देते हैं, ऐसे भी करते हैं, बहुत सारा मछली ला करके इकट्ठा करके रख देते हैं, छोटे बड़े मछली एक साथ भी रखते हैं हम, तो ऐसे भी बना सकते हैं। इसमें कई तरीका से बन सकता है, कहीं एक मछली का बहुत डिजाइन बना सकते हैं आप, बहुत डिजाइन हो सकता है। जैसे कृष्ण भगवान का रास होता है ना, उस मछली का भी रास, मछली का एक गोल सर्कल बनाइए, उसमें दो मछली बनाइए, उसके बाद उसके ऊपर से एक और गोल सर्कल बनाइए, उसमें भी मछली बनाइए, बहुत सुंदर पेंटिंग बनती है। हमारे ये मधुबनी पेंटिंग में सबसे खास चीज मछली है, शुभ मानते हैं इसको, बहुत शुभ मानते हैं। हम लोग अपने दरवाजे के पास मछली का पेंटिंग बना लेते हैं, और जब कहीं कोई शुभ काम के लिए जाते हैं, कहीं बच्चे जाते हैं, तो वो पेंटिंग देख करके, उसको देख करके जाते हैं। इस तरीके से मधुबनी पेंटिंग में मोर मछली बहुत शुभ होता है, बहुत शुभ मानते हैं। तो हम फिगर थोड़ा सा बना दिए हैं और टाइम बचेगा तो और बना देंगे, फिगर बना करके दिखा देंगे आपको। अब इतना तो हम बना दिए ना, अब चलिए हम इसमें काम करते हैं, क्योंकि इसमें काफी काम हो गया है, अब हम इसमें काम करते हैं। इसमें हम दो लाइन इसलिए डालते हैं, जो इस लाइन के अंदर फिर भी हमको बारीकी भरना है। मधुबनी पेंटिंग का खास है बारीकी, बारीकी से। जैसे हम ये डिजाइन बना रहे हैं ना, ये डिजाइन साथ में इस तरफ भी बनेगा, आप साथ साथ बनाइए आप लोग, ऐसे जैसे जैसे मैं बना रही हूँ ना, वैसे वैसे आप लोग भी बनाइए। जैसे जैसे मैं बना रही हूँ वैसे वैसे आप लोग भी बनाते जाइए। ये डबल लाइन करते हैं मछली के अंदर, क्योंकि इसमें हम दो कलर डालेंगे। अगर हम एक लाइन बनाते हैं ना, तो एक लाइन में हमारा जो कलर डालेंगे ना, उसमें डिजाइन नहीं दिखेगा, इसलिए हम डालते हैं डबल डबल लाइन। और डबल लाइन में हम फिर भी उसमें लाइन बनाएंगे, ये बीच का जो जगह है ना, उसमें हम कलर करेंगे दो कलर, ये जो डबल लाइन किया ना, उसमें फिर हम लाइन बनाएंगे। ऐसे आप लोग भी बनना बनाइए। अब ये पूरा कर लीजिए, उसमें फिर हम कलर करेंगे। बस ये होगा। अब इसमें हम करते हैं लाइन, देखिए इसमें हम लाइन करेंगे। इसमें इसमें जो मैं लाइन जो मैं कर रही हूँ ना, उसमें एक दूसरे लाइन से टच नहीं होना चाहिए। इसका खासियत यही है, मधुबनी पेंटिंग का यही खासियत है, कलर नेचुरल, पेपर नेचुरल, लाइन बिल्कुल अलग साफ। ये बारीकी जो डालते हैं ना हम, उसको टच नहीं होना चाहिए एक दूसरे लाइन से। एक मछली का हम पूरा कर लेते हैं, उसके बाद हम चलेंगे कलर पे। एक देखते रहिए आप लोग, लाइन बिल्कुल अलग, लाइन बिल्कुल अलग।
अब ये दोनों लाइन के बीच में हम कलर करेंगे ना, तो कलर बिल्कुल अलग अलग रहेगा, साफ, एकदम साफ कलर। आप लोग भी ऐसे बनाइए। थोड़ा बारीकी से उसको डालिए लाइन। हम लोग स्केच से भी कर सकते हैं, पोस्टर कलर यूज कर लीजिए, हैंडमेड शीट आप यूज करिए, आपके पास व्हाइट कलर का हैंडमेड शीट होगा, ब्रश भी, स्केच पेन ले लीजिए, आप ऐसे कर सकते हैं। ये डिजाइन देखिए, ऐसे लाइन डालते रहिए आप लोग। ऐसे डिजाइन बनाइए, देखिए हिसाब से ये मछली का ऐसे मुंह बनाइए, खुला खुला मुंह, ऐसे इसको लाइन बनाइए, ये गोला से सर्कल इसके सामने बिल्कुल गोला सर्कल, ये आंख का सर्कल। ये आपका सर्कल है, ऐसे डबल लाइन करना है, ये डबल लाइन जितना दूरी में है उससे थोड़ा सा ज्यादा करके इसमें हम डिजाइन डालेंगे, उसमें तो लाइन भरेंगे और इसके अंदर डिजाइन डालेंगे हम, ऐसे गोल सर्कल, ऐसे गोल गोल सर्कल बनाइए, ऐसे गोल गोल सर्कल बनाइए, ऐसे ऐसे इसमें डिजाइन डालिए, ऐसे सर्कल करके सीधा लाइन लंबा, इसके बाद ऐसे छोटे छोटे बनाइए, ऐसे छोटे छोटे, ऐसे बनाइए, इसको दो बार हमको डबल करना है, ऐसे डबल करने का यही तरीका है, जो हम कलर डालेंगे ना तो एक दूसरे से मिल जाएगा कलर उसके। आप बिल्कुल सीधा लंबा लाइन, पतला पतला सीधा लंबा लाइन करिए, ऐसे
ऐसे लंबा लो, ऐसा लंबा लाइन बनाइए। अभी बड़ा छोटा है, नीचे ऊपर है, कोई बात नहीं, आप सीधे लंबा लंबा खींचते जाइए, ऐसे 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 लंबा खींचे इसको। अब एक तरीका करना है, एक लाइन में जो बड़ा है उसको भी एक लाइन में करेंगे, ऐसे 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 करके फिर इसको इसके नीचे हम एक लाइन और ऐसे डालेंगे, क्योंकि फिर नीचे से हम डिजाइन बनाएंगे इसको ऐसे। इसमें लाइन बना करके हम दिखा दिए हैं आपको, ऐसे लाइन बनेगा इसमें भी, ऐसे। किसी का कोई क्वेश्चन है, कोई बात है तो बोलिएगा, कहाँ कोई दिक्कत होगा तो बताइएगा कहाँ पर दिक्कत है। इसको सिर्फ हम तो मछली का शेप बनाया है ना, उसमें आप अलग अलग भी डिजाइन डाल सकते हैं, एक में हम अलग बीच में हम इसमें रेड कलर डालेंगे, आप ब्लैक के साथ ही येलो भी डाल सकते हैं, ब्लू भी डाल सकते हैं, ग्रीन भी डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, कलर चेंज भी कर सकते हैं, आप डिजाइन भी चेंज कर सकते हैं। सिर्फ हमको सीखना है मछली का बेस, बेस हम सीख लेंगे ना तो इसको किसकी तरह हम बना सकते हैं। ऐसे इसको डबल करना है, इस लाइन से इस लाइन को टच करना है, ऐसे ऐसे बनाए। और यहाँ यहाँ से यहाँ तक इसको टच करेंगे ऐसे, ऐसे करना है, ऐसे करेंगे हम। जैसे जैसे मैं करती हूँ ऐसे ऐसे आप लोग भी करते रहिए, ऐसे बनाइए आप लोग भी, अब इसमें हम लाइन करेंगे इसको, इसमें हम दो कलर डालेंगे, अगर इसमें हम कलर समय डाल दिए ना तो फिर एक हो जाएगा, कुछ डिजाइन नहीं दिखेगा, इसलिए हम पहले ना इसमें पहले लाइन भर देते हैं, एक एक में अगर लाइन भर देते हैं ना तो साफ दिखेगा हमको जो किस में कलर करना है, कलर इधर उधर अलग अलग होगा। ऐसा ऐसे कलर ऐसे पहले लाइन डालिए आप, कहीं से दिक्कत हो आप लोगों को तो बताइएगा।
ऐसे ये दोनों मछली में आप दो कलर कर सकते हैं। हम एक में करेंगे ब्राउन और येलो, बीच में एक के मुंह में करेंगे हम वो ऑरेंज, एक में करेंगे येलो। दो मछली है ना, तो दोनों का थोड़ा फर्क होना चाहिए, थोड़ा सा फर्क जरूरी है। कहीं से प्रॉब्लम होगा आप लोगों को तो बताइएगा, मैं बनाती जा रही हूँ। ऐसे इसमें खासियत है, ये डिजाइन में एक खासियत है जो एक से दूसरे एकदम लाइन से, अगर एक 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 डब्बा से दूसरे डब्बा में लाइन हो जाएगा ना फिर सारा खराब हो जाएगा। इस तरीका से बनाइए जैसे मैं बना रही हूँ ना, इस तरीके से बनाइए आप। ऐसे लाइन डालते चलिए, ऐसे लाइन डालते हैं। उसके बाद हम थोड़ा देर बाद हम कलर करेंगे इसमें। इस मछली के बीच बहुत कुछ रहता है, मछली पानी में, पानी का सीन भी डाल सकते हैं। हम बनाए हैं जो पानी मछली को समेट करके जो ऊपर लाते हैं ना, मछली को पानी से निकालते हैं ना तो बहुत फूल पत्ती कुछ घास घूस आ जाते ऊपर, तो हम वही बनाए हैं। क्योंकि हम अपना कोहबर का मछली बनाए हैं ना, तो कोहबर में जो मछली बनाते हैं ना उसमें पानी नहीं डालते हैं, पानी का सीन नहीं देते हैं हम, इसलिए हमारा थीम ये है। जो हम अपना कोहबर का पेंट वो मछली बनाए हैं तो इसमें हम भरेंगे। ये पेंटिंग जो है मधुबनी पेंटिंग, कुछ भी बनाइए आप, कुछ भी राम सीता बनाते हैं तो राम सीता बना करके आपको और जगह जो बच जाते हैं ना पेपर में, तो उसको हम फूल पत्ती से भरते हैं। पेड़ पौधा बहुत खास है, फूल पत्ती है, इसमें भी कोबर का जो पेंटिंग है उसमें भी बहुत तरीका का पेड़ पौधा है। उसमें सुपारी, सुपारी का पेड़ भी शुभ होता है, वो भी हम डाले हैं उसमें। उसमें बेलपत्र, बेलपत्र का जो होता है पौधा वो भी डाले हैं, फूल है, लौंग का गाछ है उसमें, लौंग का गाछ है, इलायची का गाछ है, बहुत तरह का पौधा होता है उसमें। पान का घर, पान जो पत्ते का घर होता है ना वो भी बनाए हम उसमें गोबर का पेंटिंग में। अब फूल भी बनाए हैं, इस तरीके से हम उसमें बनाए हैं। तो इसमें जो जगह बच जाते हैं ना मधुबनी पेंटिंग में, तो हम उसी चीज से भर देते हैं उसको, कहीं खाली नहीं रहना चाहिए, बहुत चीज भरते हैं उसमें। अब ये बनाते बनाते इसमें जगह बच जाएगा ना तो उसमें हम पत्तियों से फूल से भर देंगे, कोई नहीं, पानी में तो जब फूल पत्ती सब कुछ रहते हैं। अगर हम अलग मछली बनाते हैं, सिर्फ मछली मछली बहुत सारा मछली, तो उसमें पानी के सीन डालते हैं उसमें हम डाल सांप, मेढक, केकड़ा, बहुत कुछ डाल देते हैं जो पानी में रहता है, वो सब पत्ती फूल कमल के फूल ये सब ही डालते हैं हम उसको पेंटिंग में बनाते हैं। तो इसमें हम सिर्फ फूल और पत्ती आपको दिखा रहे हैं डाल करके, तो आप ये भी कभी बनाइएगा, घर पर जरूर बनाइएगा। ये आप हो गया है, अब नया साल आ रहे हैं ना, तो हम ऐसे ऐसे एक चीज दिखा देते हैं आपको, ये भी देखिए, इसे मैसेज लिख करके इसके ऊपर अच्छा सा पेंटिंग बना करके आप नया साल में भेज सकते हैं। किसी दोस्त का अगर आपका जन्मदिन है, शादी है, कुछ भी है, तो हाथ से पेंटिंग बना करके आप भेज भी सकते हैं, दे भी सकते हैं ऐसे। तो इसमें मोर का भी बना सकते हैं आप, मछली का भी, तरह तरह का बना सकते हैं इसमें।
अब इसमें हम तो इतना दिखा दिया आपको, जैसे इस तरफ लाइन है ऐसे इस तरफ भी लाइन होगा। इस एक चीज और दिखा देते हैं आपको, इसमें एक तरफ का ये पंख हो गया, इस एक तरफ का ये पंख। इसमें छोटा पंख, ऐसे पंख बनाइए। इसमें तीन लाइन डाल दीजिए, दो नहीं, इसको हम लाइन नहीं बनाएंगे, इसमें दो दो, इसमें गोल सर्कल बना करके इसमें ब्लैक कलर से भर देंगे इसको। ऐसे बनाइए आप लोग, तीन तीन बना लेते हैं। इसमें लाइन डालना है, इसमें इसमें भी लाइन डालना है और इसमें भी लाइन। इसमें जो हम कलर करेंगे, ब्रश लेंगे 000 का पतला ब्रश, 000 का ब्रश लेकर के, क्योंकि छोटे जगह में पतला ब्रश यूज करते हैं और जहां पर ज्यादा जगह है ना वहां पर मैं 2 नंबर का ब्रश भी यूज कर सकते हैं, 3 नंबर का कर सकते हैं, 1 नंबर का कर सकते हैं, 0 भी कर सकते हैं, 00 भी कर सकते हैं आप, ऐसे भी कर सकते हैं। इसमें पहले लाइन कर लेते हैं, आप लोग बना रहे हैं? हेलो, ऐसे बनाइए जैसे जैसे मैं बना रही हूँ ना, ऐसे ऐसे आप लोग भी बनाइए। कलर करें, अब इतना कर लिया हमने, अब हम दिखाते हैं आपको एक मिनट, मैं दिखाती हूँ पहले आप लोग कलर करिए। अब देखिए, अब हम कलर करेंगे, ये जो है ना ये सन वाला है, इस मछली वाले में हम कलर करेंगे। ये एक देखिए, ऐसे मैं बिना कलर का एक करके मैं रखी हूँ आप लोगों को दिखाने के लिए, ये भी कलर वाला है, ऐसे मैं मछली में कलर करूंगी। और स्टाइल से मछली आप बना सकते हैं, जैसे मैं बताई हूँ आपको, बहुत ढेर सारे मछली को ऐसे सर्कल करके कर सकते हैं, ऐसे मछली को बना सकते हैं, जैसे एक तरफ एक इसका मुंह ऐसे है, मैं दिखाती हूँ आप लोग ना स्क्रीनशॉट ले लीजिए। एक बार मैं ये भी आपको बेस दिखा देती हूँ, मछली का बेस, ऐसे भी आप ऐसे भी कर सकते हैं, अलग अलग डिजाइनिंग। ये एक बेस है, बस हो गया, मछली इतना बनाना आप सीख लीजिए ना, उसके बाद कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद तो हम अपना मन से डालेंगे, इसमें कलर भी अपना मन से डालेंगे, डिजाइन अपना मन से डालेंगे।
इतना भी सीखना है। बस इतना, अब कम से कम एक मछली का मुंह खुला है, इसका मुंह बंद है, इसका मुंह बंद है, इसका खुला हुआ है। आप थोड़ा सा इसमें ऐसे भी कर सकते हैं, थोड़ा ऐसे भी कर सकते हैं, अपने मन से भी कुछ कर सकते हैं। सिर्फ बेस आपको सीखना है, सिर्फ आपके मन में बेस होना चाहिए, उसके तरीका आप खुद निकाल लीजिएगा। ऐसे भी बना सकते हैं आप। आप लोग ने स्क्रीनशॉट लेते रहिए, ठीक है। एक ऐसे भी बना सकते हैं मछली इस तरीका से, इसमें तो पेंसिल से बना हुआ है। ऐसे भी कुछ कर सकते हैं, ऐसे मैं दिखा देती हूँ आपको बनाकर। अब हम कलर करेंगे, हम इसलिए थोड़ा बेस दिखा देते हैं आपको। मछली का कई तरह का आपको डिजाइन दिखा दिया है, अब एक दो हम चिड़िया का डिजाइन दिखाना चाहते हैं आपको, मोर का। ये बेस है, सिर्फ ये बेस आप सीख लीजिए। बेस जो आ जाता है ना जिसको, उसके बाद कोई दिक्कत नहीं है। अलग अलग डिजाइन आप बनाते रहिए, बेस आपको उसी को, हाथ को ऐसे घुमाना है, ऐसे सोचना है, बिल्कुल सोच होना चाहिए जो हम मछली बनाने जा रहे हैं क्या करें। हम लोग जो पेंटिंग बना, देखिए ये भी एक है, ये इसको भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप। इस सब का हो गया। आप एक आपको चिड़िया का बेस दिखा देते हैं। ऐसे हमारे मधुबनी में ना मोर का बहुत फेमस पेंटिंग होता है, बहुत शुभ मानते हैं उसको। ऐसे फटाफट मैं दिखा देती हूँ सिर्फ बेस बना करके, क्योंकि अब मैं कलर करूंगी। ऐसे मैं बेस बना करके, सिर्फ इसमें सब में डबल करना है, इसमें आप सब में आप डबल करिएगा, सब में आप डबल करिएगा इसको। अब चलिए कलर स्टार्ट करते हैं। ऐसे ऐसे भी कर सकते हैं हम। अब हो गया, मैं करती हूँ अब कलर स्टार्ट। अब मैं करूंगी ये, ठीक है। आप लोग का पूरा, आप स्क्रीनशॉट लेते रहिए। ये फूल है, ये 00 का ब्रश है, ठीक है। ये पहले मैं मछली का मुंह में कलर डालती हूँ, ठीक है। एक में डालेंगे ये कलर, येलो कलर, येलो कलर जो मैं बताई हूँ हल्दी से, कच्चा हल्दी को सिलवट्टे पर मैं शाम के टाइम खेत से ला करके, आप पोस्टर कलर यूज कर लीजिए। हम जो कलर बताते हैं ना, हम जो अपना कलर करते हैं ना, वो मैं बता रही हूँ। आप जो कलर कर रहे हैं ना, आप पोस्टर कलर में पानी डाल करके थोड़ा पतला करके आप कर सकते हैं, आप कर लीजिए। और हम जो ये कलर जो है ना, कच्चा हल्दी से येलो कलर हम बनाते हैं। कच्चा हल्दी खेत से ला करके शाम को पानी में उसको साफ करके, सिलबट्टे पर पीस करके, थोड़ा सा मोटा मोटा पीस करके उसको पानी में पहले डाल देते हैं। जितना पानी में हमको डालना है उतना पानी में हम डाल देते हैं उसको। अब येलो कलर कहाँ कहाँ लगाना है वो मैं लगा लेती हूँ, ठीक है। ऐसे फूलों में येलो कलर,
ये सब फूल में डाल दीजिए, येलो कलर डाल दीजिए, पतला ब्रश से डालिएगा क्योंकि मोटा ब्रश से ना कलर फैलेगा, यहाँ कलर फैल जाएगा ना, इसको ब्लैक आउटलाइन जो है ना उसको बचाना है, बचा बचा करके ना करिए, इसको पीला कलर के बारे में मैं बताई हूँ आपको। इसके बाद मैं रेड कलर करूंगी, जहां जहां पीला कलर करना है ना वहां आप पीला कलर कर दीजिए। ये दो फूल में हम पीला कलर डालते हैं, इसमें और इसमें, आप भी साथ साथ करते रहिए। येलो कलर, मैं लाल कलर के बारे में मैं आपको बताई, ये जो रेड कलर है उसको मैं फूल से बनाई हूँ, फूल बहुत तरह का लाल फूल, क्योंकि पहले जो लाल कलर हम घर में मम्मी लोग बनाते थे ना तो फूलों से, तो खेत में, ये करके मैं दिखा देती हूँ एक बार, ठीक है। अब मैं एक मछली पहले तैयार करती हूँ, आप लोग भी एक मछली तैयार करिए पहले। ये ब्लू कलर, ये ब्लू कलर जो मैं बताई हूँ ना आपको, जो ब्लू कलर हम वो वाला यूज करते हैं, ऐसे बनाते हैं जैसे जामुन, जामुन का फल जो होता है, इसी तरीके से हमारे गांव में जो जंगल है ना उसमें बहुत बहुत ज्यादा ये जंगली होता है, जैसे जामुन की तरह, उसको बोलते हैं सिक्कट का फल, सिक्कट का फल बोलते हैं उसको, उसको लाते हैं घर में, ऐसे ऐसे करिएगा ना तो हाथ में पूरा लग जाता है, काला काला लगता है उसको, काला उसको निचोड़ करके उसको सारे पानी में ना, इतना कटोरा ले लेती हूँ पानी में, उसको मसल के रख देती हूँ शाम के टाइम में, थोड़ा सा पानी में, उसको सुबह पेड़ का गूंद ला करके उसमें अच्छा से जैसे मसल करते हैं ना आटा वाटा जैसे गूंदते हैं ना, ऐसे करते हैं उसमें बहुत टाइम तक, उसके बाद उससे कपड़े में छान लेते हैं, गूंद मिक्स हो जाता है, जो गूंद मैं दिखाई हूँ आपको ये वाला गूंद मैं यूज करती हूँ, वही गोंद को मैं सुखा करके लाई हूँ इस बार गांव से दिखाने के लिए, क्योंकि थोड़ा तो आप लोगों को दिखाना पड़ता है ना कुछ, तो दिखाने के लिए। अब इसमें मैं थोड़ा सा चावल डाली हूँ, चावल को पीस करके सिलबट्टे में बहुत बारीक करके उसको कपड़े में छान करके वो चावल को, उसके बाद हम उसमें थोड़ा थोड़ा मिक्स किए हैं उसमें, एक कलर से ना बहुत दिन तक नहीं रह सकता कलर, हम बहुत कम टाइम उसको रख सकते हैं, रखते तो हैं बहुत दिन तक, लेकिन उसको ढक्कन जो खोलते हैं बोतल का ना बहुत बदबू आता है, इसलिए हम इतना कलर बनाते हैं ना जो मेरे पेपर में लग जाए, ब्लैक ब्लैक करके रखती हूँ, सारा ब्लैक का आउटलाइन करके इकट्ठा कर लेती हूँ, उसके बाद हम सारे में कलर भर देती हूँ, उसके बाद मैं दिखाती हूँ ऑरेंज कलर, अंबिका जी। जी जी जी
ये गोंद जो आप यूज कर रहे हैं, ये गोंद के पेड़ का गोंद ही हो सकता है, या क्योंकि आप किसी भी पेड़ को थोड़ा सा छीलेंगे तो उसमें से ऐसा गोंद निकलता है? नहीं, ऐसा गोंद जो निकलता है ना, जी ऐसा गोंद नहीं रहता है वो अच्छा, वहां हमारे गांव में ना गोंद का पेड़ ही उसको बोला जाता है। हाँ समझ गई मैं, पर मैं यही सोच रही वो थी कि और किसी पेड़ से भी निकल सकता है या सिर्फ गोंद के पेड़ का गोंद ही। गोंद का पेड़ का हम तो वही डाले हैं, पर जी यूज नहीं किए हैं कौन सा और दूसरा गोंद हो सकता है कि नहीं, क्योंकि हमारे तरफ तो हमारी मम्मी लोग यही डाली है, यही डालती आ रही है अभी तक, तो हम यही डाले हैं। अच्छा हाँ, तो इतना मुझे ये पता नहीं है, जो दूसरा गोंद हो सकता है नहीं, ये मुझे पता नहीं है, क्योंकि हम जो अच्छा यूज किए हैं ना वो हम बता रहे हैं आपको। बना रहे हैं ना आप लोग, कुछ कुछ कलर कर रहे हैं, फटाफट कलर करिए आप। ऑरेंज कलर, ऑरेंज जितना वो होता है ना छिलके, उससे पहले निकालिए, उसके बाद एक सिंदूर आता है ऑरेंज कलर का, उसको भी मिट्टी जैसे रहता है, उसको भी थोड़ा आप उसमें डालिए, और उसके बाद गोंद, उसमें चावल ज्यादा मत डालिए, चावल से ना ज्यादा वो हो जाता है ब्राइट। इसमें रेड कलर डालिए, रेड कलर पंखों में रेड कलर डाल दीजिए, ऊपर वाले पंख में और ये साइड वाले। अंबिका जी, जी ये तांत्रिक पेंटिंग किस मधुबनी पेंटिंग क्या होता है? हेलो, हेलो, हाँ तांत्रिक मधुबनी पेंटिंग के बारे में आप कुछ बता सकती हैं? हाँ बता सकते हैं। तांत्रिक पेंटिंग जो होता है ना, उसका हाँ होता है, उसका जाति है पंडित। पंडित अच्छा पंडित लोग जो है ना, नवरात्रा के टाइम में 9 दिन का व्रत रखते हैं, ठीक है, उसी नवरात्रा में वो पेंटिंग बनाते हैं, बनती है वो पेंटिंग बहुत जोर शोर से उसके घर में, नवरात्रों के टाइम में ना बहुत लोग बनाते पेंटिंग है। दुर्गा जी का अच्छा बनाते हैं उसी टाइम में, दुर्गा जी का जो उस वो लोग बहुत उस तांत्रिक पेंटिंग बनाते हैं उस टाइम में नवरात्र। अब तो ऐसे हर टाइम बनाते हैं, पहले के जमाने में नवरात्रि का टाइम में बहुत बनता था ये पेंटिंग, तांत्रिक पेंटिंग। ये भी मधुबनी में आते हैं। एक गोदना पेंटिंग होता है, वो जानते हैं आप लोग, गोदना भी होता है वही मधुबनी में। हाँ हाँ, गोदना पेंटिंग वो जो अपने पति के लंबी आयु के लिए अपने बॉडी पे ना, पहले जमाने के लोग ना गोदवाते थे, टैटू जैसे, टैटू अभी टैटू बनवाते हैं ना आप लोग बॉडी पे, उसी तरीके से पहले बनाते थे उसको, उसको बोलते हैं हाँ गोदना, हाँ गोदना पेंटिंग। वो भी एक पेंटिंग है, वो भी मधुबनी पेंटिंग में आती है वो भी। इसमें आप रेड कलर करिए, उसके बाद ब्लैक, रेड
अब इसमें आप डाल दीजिए ब्लैक कलर। एक मछली का हम पूरा करना चाहते हैं कलर, और पत्तियों में कर दिए हैं थोड़ा ग्रीन कलर, और फूल में रेड येलो सब हम कर दिए हैं थोड़ा थोड़ा। आप लोग फटाफट करिए। ये पेंटिंग मेरी मम्मी जापान में मिथिला म्यूजियम है, वहां पर मेरी मम्मी 4 बार गई है। वहां पर जापान में मिथिला म्यूजियम में जाकर के बहुत काम करके आई मेरी मम्मी। वहां पर भी ये पेंटिंग का बहुत महत्व है। हम भी सिखाए हैं बहुत जगह, चाइना गए तो वहां पर वर्कशॉप किया। एक दिन 4 दिन का एग्जीबिशन था और एक दिन वर्कशॉप किए वहां पर भी, चाइना में भी। मैडम गई थी साथ में वो समझाने के लिए, क्योंकि वहां का तो इंग्लिश भी नहीं समझते हैं लोग, बहुत दिक्कत हुआ मैडम को। लेकिन वो भी सिंगापुर हम गए हैं, वहां पर मैं 3 दिन का वहां एग्जीबिशन था, एक दिन वहां पर भी सिखाए हैं। वहीं पे हमको मोदी जी भी मिले थे सिंगापुर में, वहां पेंटिंग भी खरीदे। वो मेरा पेंटिंग हाथी का पेंटिंग बनाया हम तो खरीद, हम तो उसको गिफ्ट किए पर वो उसको पैसे दे दिए हैं। और वहां का बच्चे लोग बहुत खुश हुए, बहुत बनाए बहुत लोगों ने। सिंगापुर गए तो वहां पर भी व्हाट्सएप करके, और बहुत स्कूल है, स्कूल में हम बहुत जगह करते हैं। ऑनलाइन पहली बार है, पता नहीं आप लोग कैसे सीख रहे हैं, कैसे बना रहे हैं, अच्छा से बना रहे हैं कि नहीं। ये थोड़ा इसमें कलर डाल दीजिए ब्लू कलर। थोड़ा ब्लू डालिए इसमें। ये आँख का सर्कल है ना, ये गोल वाला, उसमें कलर डाल दीजिए ब्लैक। ठीक है, और ये छोटे छोटे गोले का साइड में जो जगह है उसका भी थोड़ा थोड़ा भर दीजिए। ऐसे हो गया, इसमें भी थोड़ा लगाइए। अपने पास में थोड़ा पानी रखिए ब्रश धोने के लिए। यहाँ पर रेड कलर, इसकी मछली का मुंह रेड कलर। इसमें येलो कलर, इसमें भी थोड़ा येलो लगाया।
इसी कलर का एक दूसरे कलर में डालिए, डाल करके हम अलग अलग ग्रीन बना लेते हैं। येलो कलर ग्रीन कलर में थोड़ा डाल दीजिएगा ना, ज्यादा येलो थोड़ा सा ग्रीन डालिएगा ना, तो एक अलग सा ग्रीन कलर निकल के आते हैं, वो अलग हो जाएगा ग्रीन। सब अलग अलग कलर है। एक मछली हम तैयार कर दिए हैं, पूरा फिनिश हो गया। आप लोग अब घर पर तैयार कर लीजिएगा। अब जो टाइम 5 मिनट करिए जल्दी, 10 मिनट आप लोगों को क्या क्वेश्चन है कचनी भरनी का? कचनी लाइन पेंटिंग होती है, लाइन हम दिखा देते हैं आपको। उसमें दो कलर यूज करते हैं हम, ब्लैक और रेड। और भरनी जो होता है वो जो मैं अभी कर रही हूँ, भरनी पेंटिंग के साथ कलर भरा जाता है, उसमें लाइन भी होता है और कलर भी। और लाइन पेंटिंग के अलग अलग डिजाइन से लाइन भरा जाता है, लाइन जो हम मैं दिखा रही हूँ अभी, एक मिनट। ये देखिए, आप कुछ कुछ रह जो गया होगा ना आप लोगों को, आप घर पर जा करके पूरा फिनिश करिएगा। जैसे मछली में इसको पंख में मैं कलर डाली हूँ ना, वो सब पंख में आप डाल दीजिएगा ऐसे कलर। इसके मुंह में ऑरेंज कलर, पंख में जो कलर है वही कलर डालिएगा। तरीका से कलर करिए। कलर दिखा दिए हैं आपको, एक मछली तैयार कर दिए हूँ। और जो ग्रीन कलर का पत्ती है ना, वो आप ग्रीन कलर कर दीजिएगा पत्ती में, सब पत्ती में। और इसको डाल में ब्राउन कलर कर दीजिएगा। कच्ची बने दिखा दिए, ये कलर कलर का पेंटिंग हो गया। पहले स्क्रीन सब अपना ना स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप, इसी तरह कंप्लीट करिएगा। ये इसे जैसे ये पंख है ऐसे ये इस पंख में डालिएगा, जैसे ये कलर है ऐसे ये इस कलर में, इस फूल में। जैसे नीचे का ये पंख है इसमें ऐसे डालिएगा, इसमें ब्लैक कलर डाल दीजिएगा, इसमें रेड कलर इधर डालिए, इधर ब्लैक कलर डाल दीजिएगा। ये नीचे का एक एक जो है ना उसमें आप रेड कलर डालिए, रेड डाल दीजिएगा, इसमें अच्छा लगेगा। इसके मुंह में ना आप ऑरेंज कलर डालिए, इसके ऑरेंज कलर, इसमें ब्लू कलर, जैसे इसमें ब्लू कलर है ऐसे उसमें ब्लू कलर, इसमें ऑरेंज कलर, इसमें रेड कलर। जैसे इसको ब्लैक का हम सर्कल के जगह अलग अलग जगह है ना, इसमें ब्लैक कलर डाल दीजिएगा। ठीक है, कोई दिक्कत? हेलो हेलो, आप जो क्वेश्चन पूछे हैं ना, कलर कचनी भरनी स्टाइल क्या होता है, भरनी स्टाइल हम दिखाए हैं आपको, ये भरनी स्टाइल है और ये कचनी स्टाइल है। देखिए इसमें सारे बंदर केले का पेड़ है, इसका सारा कचनी से लाइन वर्क है, ये इसी डिटेल इसी से, यही निब है, यही निब से हम आउटलाइन करते हैं, मोटा आउटलाइन भी इसी से करते हैं, क्योंकि करते करते ना ये मोटा हो जाता है चौड़ा, इसको हम रख लेते हैं अपना आउटलाइन करने के लिए। हाँ, इसी से हम बारीक भरते हैं, अलग अलग जो भरते हैं ना बारीक, इसी से भर लेते हैं। ये सब देखिए, ये हम बनाए हैं केले का पेड़ है ये, और कुछ
ये तीसरा स्टाइल है, ये गोदना का, ये देखिए, ये गोदना स्टाइल है जो हम आपको बताए हैं, जो अपने बॉडी पे अपने पति के लंबी आयु के लिए बॉडी पे अपना गोदना गुदवाते थे पहले, ये तो कभी नहीं निकलता, जैसे टैटू बनवाते निकल जाता है, वो कभी नहीं निकलता था पहले के जमाना में, लोग पता नहीं कैसे करवाते थे। तीन चार जो सुई धागा से काम करते हैं ना, उसको इकट्ठा करके बांध करके उसमें कलर में करके उसके बॉडी पर में ऐसे ऐसे जख्म हो जाता था, कम से कम 2-3 हफ्ता तो जख्म रहता था, घाव एकदम हो जाता था, उसको दवा कराना पड़ता था। इस तरीके से जब घाव ठीक हो गया ना, उसके बाद उभर के आता ये पेंटिंग, उसी को दर्शाए हैं, उसमें हाथी है, उसमें तितली है, उसमें गुड़िया ऐसे बनते हैं, ऐसे इंसान बनते हैं, उसमें हाथी ऐसे बनते हैं, ऐसे रास जैसे कृष्ण भगवान का रास होता है ना, ऐसे सर्कल में बनाते हैं, इसमें इस तरीका का होता है। ये कलर स्टाइल का कचनी हम बनाए हैं, देखिए ये कलर से कचनी, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये कलर से कचनी ब्राउन कलर जैसे, उसमें जैसे इसमें हम ब्राउन कलर डाल दिया ना, पूरा भर दिए हैं ब्रश से, इसी नीब से लेकर के ऐसे लाइन बनाना है कलर में, ये रेड कलर से लाइन बनाया है, इस तरीके से पेंटिंग है। चलिए अब ठीक है, और कोई क्वेश्चन? ये देखिए इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, वो घर में बनाइएगा, और कोई क्वेश्चन आप लोगों को? अब ये एक छोटा सा मैसेज और है, ये हम कोविड पे बनाए हैं, इसमें कुछ लिखा है, इसमें कुछ लिखा है, आप लोग समझ रहे हैं क्या लिखा है? इसमें हम लिख करके समझाए हैं, इसमें क्या लिखा है बता सकते हैं आप लोग? हेलो हेलो, स्टे होम, स्टे होम, स्टे होम, स्टे होम, स्टे होम, मैसेज है मेरा, घर पर इसी तरह रहिए, ठीक है? काफी सुंदर है मैम। और एक दिखा रहे हम, जो बाहर से लोग आते हैं ना, ये कोविड के बहुत पेंटिंग बना है, बाहर से आते ना, ये गांव के हैं, ये गांव में रहते हैं, ये बाहर से आए हैं, तो अपना हाथ देते हैं, हाथ मिलाते हैं, पर ये समझाते हैं जो नहीं नमस्ते करिए, ये इस पेंटिंग से हम मैसेज पहुंचाए हैं बहुत जगह, ये बनाए हैं, ये बनाए हैं सोशल डिस्टेंस, ये देखिए बाजार जाते हैं ना तो ऐसे दूरी बढ़ा करके रखे, ऐसे आप सब्जी खरीद सकते हैं, ऐसे मार्केट कर सकते हैं, मास्क लगा करके, आप भी मास्क लगा करके रहिए और घर पे रहिए, ठीक है? हम इन पेंटिंग के लिए हम कोई भी निब यूज कर सकते हैं क्या? क्या जो फाउंटेन पेन के लिए निब यूज करते हैं वो यूज हो सकता है ना? हाँ, फाउंटेन पेन आप लेकर के उसमें निकाल दीजिएगा, उसका जो निब के अंदर कुछ रहता है, जी मैम जी, उसको निकाल दीजिएगा, हाँ उसको निकाल करके उससे निब रहे उसी में डाल करके आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत। पर मैम ये पोस्टर कलर और एक्रेलिक कलर जो है वो निब पे लगता नहीं है बहुत, निब पे नहीं लगता है, जैसे आप बना रही थी तो आप बहुत लंबे लंबे रेखा खींच ले रही थी, तो वो सिर्फ नेचुरल कलर से होता है, नेचुरल कलर पतला रहता है, उसमें कुछ मिक्स नहीं रहता है, उससे साफ काम होता है, अच्छा होता है, बिल्कुल हल्का कलर रहता है। जी मैम, और कभी कभी सुई वगैरह से भी बना सकते हैं,
क्या? मैंने सुना है मेरे गांव में मेरी दादी लोग बनाती हैं, तो वो सुई से भी बन सकता है क्या? सुई सुई पे कलर नहीं चढ़ता है मेरे ख्याल से, सुई से नहीं हो सकता है। अच्छा ठीक है मैम। हाँ, क्योंकि नेट पे जो कलर चढ़ता है तो निम में जगह है, तो इसमें ऐसे नेट को जैसे डुबोते हैं ना उसमें कलर आ जाते हैं भर के ऐसे इधर से। अगर मैम अगर कपड़ों पे करना हो, खादी के कपड़े या दुपट्टा या साड़ी जैसे आपने बताया, तो उसपे मैम कौन से रंग यूज कर सकते हैं? ये एक्रेलिक कलर जो बाजार में मिलता है ना, तो हम भी वही यूज करते हैं क्योंकि वो नहीं निकलता है। ओह अच्छा, तो मैम ये जो फेविक्रिल वगैरह ब्रांड आती है उसकी कलर चल जाएगी ये दुपट्टे वगैरह पे अगर? हाँ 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 हाँ। मैम उसके लिए भी निब यूज करेंगे? क्योंकि मैम निब यूज करने पे मैम बहुत दिक्कत आ रही थी, उतना बारीक काम हुआ नहीं जैसे आपने किया। आप उसको एक मिनट, आप उसको ना पहले 3-4 बार थोड़ा पतला रखिएगा, उसमें पानी मत डालिए, उसमें मीडियम आता है, एक मीडियम डाल दीजिए, ठीक है? अब उसको कलर डुबो करके निब में आप ना पहले जो खराब कपड़ा है ना उस पर पहले हाथ साफ करिए, आपको हाथ साफ करना पड़ेगा। अच्छा ओके। हाँ हाँ, उसको हाथ साफ करके उसके बाद डायरेक्ट मत करिए उस पर, क्योंकि कपड़ा खराब हो जाता है, कलर निकलता नहीं। जहाँ हमारे गाँव में लाइट गोंद लिया, गोंद हम पेड़ का गोंद यूज करते हैं। हाँ हाँ, पेड़ का गोंद यूज करते हैं ब्लैक कलर में, और जहाँ हमारे गाँव में गुड़ यूज करते हैं, और हमारे गांव में जहाँ लाइट नहीं है ना, तो हम रात भर ना मिट्टी तेल का दिया जलाते हैं, जैसे काजल बनाते हैं आप लोग के घर में। हाँ हाँ, तो ऐसे रोज रोज ना थोड़ा थोड़ा राख निकाल करके हम पहले इकट्ठा करते हैं, ठीक है? उसको गोंद में, पेड़ का गोंद और गुड़, खाने वाला जो गुड़ होता है वो गुड़ लेकर के उसको आटा जैसे मसलते हैं, पहले गूंदते हैं, वो इतना गूंद करके उसको फिर 1 लीटर पानी में उसको घोल देते हैं, और मिट्टी के बर्तन में हम आग पे चढ़ा देते हैं, उसमें एक लकड़ी या चमचा कुछ रख देते हैं, उससे उसको चलाते रहते हैं 1 घंटा, जब 100 ग्राम पानी हो जाता है जलते जलते धीरे धीरे ना, उसके बाद वो कलर देखते रहते हैं कागज पे चला चला करके जो बना कि नहीं बना, उसके बाद उसको ठंडा करके छान करके कपड़े में छान करके बोतल में रख देते हैं। इस तरीके से हम ब्लैक कलर बनाते हैं, क्योंकि ब्लैक कलर हमको सालों साल चलता है, बहुत साल तक चलता है। अच्छा, और बाकी उसमें नीम की पत्ती नहीं डाल सकते ना? नीम की पत्ती डाल सकते ब्लैक कलर में? नहीं, ब्लैक कलर में नीम की पत्ती डालने नहीं, उसकी जरूरत नहीं है, नीम की पत्ती का नहीं, कोई जरूरत नहीं है। गोबर में तो हमें इसलिए डाले हैं जब हम, हाँ बोलिए। हाँ, और ये जो खाने वाला गोंद का पेड़ रहता है, और ये गोंद का पेड़ अलग रहता है जो खाने में लड्डू में यूज करते हैं, गोंद एडिबल गम जो रहता है वो गोंद अलग है, ये अलग है? हाँ ये अलग है, ये खाते नहीं हम लोग, सिर्फ उसी में यूज होता है कलर में, अब तो जंगल सारा कट गया। लेकिन जब आप लेते हैं तो लिक्विड ही रहता होगा ना, स्टिकी रहता होगा ना जब आप पेड़ से निकालते रहते हैं? हाँ ढीला रहता होगा ना जब आप निकालते होगे ताजा, लाल कलर का रहता है, पानी पानी सा रहता है, अगर शाम को उसको छील दीजिए ना तो सुबह इतना लग जाता है पानी सा गिर करके, तो उसी को निकाल करके उसमें पतला कर देते हैं कलर में, यही करते हैं, उसको उबालते नहीं है, सिर्फ एक उबालते हैं हम ब्लैक कलर, उबालने के लिए हमारा एक ब्लैक कलर। हाँ हाँ, बाकी कलर ऐसे यूज करते हैं। हाँ, ये गोंद किसी भी कलर में यूज कर सकते हैं? हाँ, सब कलर में गोंद का यूज होता है, अगर हम गोंद नहीं यूज करेंगे ना तो कलर बहुत जल्दी निकल जाएगा, फेट हो सकता है, धूप में रखेंगे पेंटिंग तो खराब भी हो सकता है। नीला रंग बनाने के लिए जामुन का यूज करते हैं और उसमें पिठार डाल देते हैं? नीला कलर करने के लिए जामुन का नहीं यूज करते हैं, जामुन जैसे हमारे गांव में ना जंगल में सिक्कट का, सिक्कट बोलते हैं उसका, जो सिक्कट का फल ले आओ, मम्मी सब बोलती है ना सिक्कट का फल ले आओ, ब्लू कलर बनाना है, तो जाते हैं तो इतना सिक्कट का फल ले आते हैं, उसको कटोरा में ऐसे करके पानी में थोड़ा सा पानी में मल के छोड़ देते हैं, सुबह ना उसको कपड़े में निचोड़ते हैं ना तो काला बिल्कुल लगता है, नेवी ब्लू,
तो उसके वो ब्लू का ऐसे कलर हो जाता है ना, तो उसके कलर को तो उसमें थोड़ा सा चावल का पीस करके मिलाते हैं, तब ब्राइट होता है। और गोंद मिक्स कर देते हैं, कलर बन गया, कोई दिक्कत नहीं है, एकदम फटाफट बन जाता है। ज्यादा दिन हम नहीं रखते हैं क्योंकि चावल डालते हैं ना, तो इसलिए नहीं। हाँ, आप लोग क्या बनाए हैं आप लोग? थोड़ा ये सारे रंग हमें मतलब एक कपड़ा लेना पड़ता है, उसमें से निचोड़ के निकालने पड़ते हैं सारे। हाँ, अलग अलग कपड़ा, एक ही कपड़ा में नहीं, अलग अलग कपड़ा में रखना पड़ता है और फिर वो कपड़े से निचोड़ना पड़ता है। अपना अपना जो पेंटिंग बनाए हैं, कैमरा इस तरफ करें थोड़ा थोड़ा सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज अपना वीडियो ऑन करें, और जो भी आपने पेंटिंग बनाया है थोड़ा स्क्रीन शॉट, सब सब लोग अपना पेंटिंग हाथ में पकड़िएगा सब अपना। अरे वाह, बहुत सुंदर, बहुत बहुत अच्छा बनाए हैं आप लोग, आप देख सकते हैं, बहुत सुंदर, बहुत अच्छा, अरे बहुत सुंदर बनाए हैं, वेरी गुड। कॉपी करना भी बहुत मुश्किल होता है, ऐसे कॉपी नहीं होता है, बहुत मुश्किल होता है, बहुत सुंदर बनाए आप लोग, बहुत अच्छा, बहुत सुंदर। अरे वाह, ये तो बिल्कुल बिल्कुल सेम बना है, बिल्कुल कहीं से अलग नहीं है। कैसे बना लिया आप लोग इतना जल्दी? बहुत सुंदर बनाया, बहुत अच्छा। ये हाथी भी हम एक आपको दिखा रहे हैं, इसको भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप लोग। पूर्वा जी, जी जी बिल्कुल, थैंक यू सो मच अंबिका जी, बिल्कुल भी नहीं लगा कि ये आपका पहला सेशन है, और सबने बहुत एंजॉय किया, इवन मैंने भी बहुत एंजॉय किया, हम भी आपके एंजॉय किया, बहुत अच्छा लगा, बहुत डर था, पता नहीं कैसे होगा, क्या करेंगे नहीं, बट आपने बहुत अच्छा किया। थैंक यू राहुल फॉर मेकिंग दिस लाइव सेशन परफेक्ट थ्रू आउट। थैंक यू टू ऑल ऑफ यू हु जॉइंड अस इन द लर्न। बहुत बहुत धन्यवाद प्रेरणा जी। आई रिक्वेस्ट यू ऑल टू ड्रॉप योर क्वेश्चंस इन द चैट बॉक्स एंड वी कैन आंसर इट लेटर। पूरी टीम का धन्यवाद, प्रेरणा जी आपको बहुत बहुत धन्यवाद। स्पेशल थैंक्स टू ऑल द पीपल, थैंक यू अंबिका जी, धन्यवाद धन्यवाद। स्पेशल थैंक्स टू ऑल द पीपल वॉचिंग सेरेंडिपिटी वर्चुअल लाइव वेब बेस्ड फेस्टिवल सपोर्टेड बाय मैग्मा एसडीआई एंड को प्रेजेंटेड बाय ग्लोबल एश्योर। आई डू हैव होप यू ऑल एंजॉयड इट, प्लीज कंटिन्यू लर्निंग, प्लीज फॉलो अस on live, please do check out the other project as part of Serendipity Arts Virtual. Serendipity Arts. Ji, bilkul. There are some more wonderful workshops, talk sessions. Thank you, Ambika Ji. Thank you, Rahul. Bye, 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 bye. I request you all to please follow Serendipity Arts Virtual. There is much more to learn, more sessions to go, workshop, talk sessions, curated projects lined up as part of our virtual endeavor. Until next time, thank you once again. Do take care of yourself and the loved ones. Thank you and good night.